सो गाइस कैसे हैं आप सब लोग। बहुत बहुत स्वागत है आपका न्यू टैग अभिषेक में। तो फिर एक बार फिर से आपके लिए एक ऐसी कमाल की शानदार सी एप्लीकेशन लेके आ गया हूँ जिसकी मदद से यहाँ पे आप काफ़ी सारी फ्री की रिंगटोन अपने मोबाइल में डाउनलोड करके यूज कर सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, आपने बिल्कुल सही सुना। तो फ्रेंड्स उसके लिए सिंपली आपको एक छोटी सी एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी। वो कौन सी एप्लीकेशन, कहाँ से डाउनलोड करना है, क्या क्या सेटअप करना है, यूज कैसे करना है, इस वीडियो में आपको सब कुछ बताऊंगा। फ्रेंड्स वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, वीडियो को स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा ताकि जो कुछ आपको समझाऊं वो आपको प्रॉपर रूप से अच्छे समझ में आ जाए। और फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। यहाँ पे जो आप वीडियो देख रहे हैं उसमें आपको लाइक के बटन दिखाई दे रही होगी। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो फ्रेंड्स इस लाइक के बटन को प्रेस करके मैं वीडियो को लाइक कर लीजिए। और फ्रेंड्स अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यहाँ पे जो रेड कलर की सब्सक्राइब के बटन दिखाई दे रही है उसको प्रेस करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बगल में जो बेल आइकन दिखाई दे रहा है उसको प्रेस करके यहाँ पे ऑल बटन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मैं फ्यूचर जैसे ही वीडियो अपलोड करूँ उसकी जानकारी आपको सबसे पहले मिल जाए और आप वीडियो को मिस बिल्कुल भी ना कर पाए। उसके बाद यहाँ पे देखिए कमेंट सेक्शन का ऑप्शन मिल जाता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको सिंपली लिख देना है एंड्रॉइड रिंगटोन। तो फ्रेंड्स इतना लिख के आपको सेंड कर देना है। उसके बाद आपको एप्लीकेशन को सिंपली से ओपन कर लेना है। जैसे ही आप एप्लीकेशन को ओपन करेंगे कुछ इस टाइप से इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कहाँ से करना है वो आपको अब मैं वीडियो के एंड में बता दूंगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं काफी सारी रिंगटोन मिल जाती है, जो भी पसंद है यहाँ पे आप सुन सकते हैं। आपको जो भी अच्छी लगती है तो उसको सेट करने के लिए यहाँ सेटिंग के ऑप्शन में जाइएगा और डायरेक्ट आप यहीं से रिंगटोन को सेट कर लीजिएगा। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे आपको काफी सारी रिंगटोन मिल जाती हैं, जो भी पसंद है यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट यूज कर सकते हैं। अब आपको इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए आपको एप्लीकेशन को प्ले स्टोर में सर्च कर लेना है। प्ले स्टोर जैसे ही ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको सर्च के ऑप्शन में लिख देना है लव रिंगटोन। तो फ्रेंड्स जैसे ही लव रिंगटोन करेंगे तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको ये वाला ऑप्शन मिल जाएगा। तो देख सकते हैं आइकॉन आपको जो दिख रहा है यही आइकॉन आपको देख के डाउनलोड कर लेना है एप्लीकेशन को और इस एप्लीकेशन में जितनी भी रिंगटोन है उसको फ्री ऑफ कॉस्ट अपने मोबाइल में यूज कर सकते हैं। थैंक यू फ्रेंड्स।